पापा वहाँ बैठ के ये देख, वहाँ बैठ के खा रहे ना। जल्दी जल्दी उठ जाओ उठ जाओ उठ मैच जाओ। देखना है। नहीं मैच उधर बाहर बैठ के देखो। चलो अरे इधर टीवी ऑन है ऑलरेडी। कोई बात नहीं, मैं उधर भी ऑन कर दूंगी। यहाँ खाना अलाउड नहीं है। अरे नो। क्या हो गया? बेड पे नहीं खाना। जल्दी आ जाओ बाहर। खाना वापस दे दो मेरा। खाना नहीं मिलेगा। नहीं बेड पे नहीं बेटा, बहुत खाया बेड पे बैठ बैठ के। अब टेबल पे बैठो, सीखो टेबल पे बैठना। बेड पे नहीं बैठना, सोफे पे तो बैठ सकता हूँ। छोड़ो।